واسق الفي وبحر الهمم وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأكرمين أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لي قمصة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. میرے لیے یہ پنجتن ہے دافع رنج و بلا، میرے لیے یہ پنجتن ہے دافع رنج و بلا. شاہ خدا، شیر خدا، حسن و حسین و فاطمہ. شاہ خدا، شیر خدا، حسن و حسین و فاطمہ. نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحانی، نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحانی. محمد کا، علی کا، فاطمہ کا راحتِ جانی. محمد کا، علی کا، فاطمہ کا راحتِ جانی. تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورانی، تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورانی. اور تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن ساری، تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن ساری. اور تو پہلے پنجتن کر دے میری مشکل کی آسانی، تو پہلے پنجتن کر دے میری مشکل کی آسانی. الہی خیر گردانی باپ کے شاہ جیلانی، الہی خیر گردانی باپ کے شاہ جیلانی. اب باپ دیکھیں کہ نبوت تیرے گھر کی، نبوت تیرے گھر کی ہے، امامت ساتھ بولے، امامت تیرے گھر کی ہے، شہادت تیرے گھر کی ہے، ولایت تیرے گھر کی ہے. ارے بہر صورت بچا لینا یہ عادت تیرے گھر کی ہے، سبحان اللہ، بہر صورت بچا لینا یہ عادت تیرے گھر کی ہے. تو پہلے پنجتن کر دے میری مشکل کی آسانی، الہی خیر گردانی باپ کے شاہ جیلانی. اور ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد، ہمارے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں، معین الدین اظہری، معین الدین جیلانی، معین الدین اجمیری، محی الدین جیلانی. لائق صد احترام، فیضان سادات کرام، نبی رگان و شہزادگان، شہزادگان غوث العالم، سرکار سارسط اللہ قادری رضی اللہ تعالی عنہ، علماء کرام، برادران ملت اسلامیہ، پسی پردہ تشریف فرما ماؤں بہنوں بیٹیوں، السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ رب تبارک و تعالی جل مجدہ کا بڑا فضل اور بڑا احسان کہ اس نے آج حضور پیران پیر غوث العظم دستگیر کے غلاموں کو گیارہویں شریف کے اس
मुकद्दस मुनव्वर और मुबारक मौके पर सरकार गौसे आज़म के शहजादे के दरे अक्दस पर हाजिरी का शर्फ अता फरमाया। मैं अपने भाइयों का शुक्रिया अदा करूं, जिलानी बाबू, मोहीन बाबू, फर्जंद अली बाबू और खानदाने सरकार शाह रसूलुल्लाह के जितने शहजादागान हैं कि पिछले चार साल से मेरी 11वीं सरकार गौसे आजम के दरबार पर हुआ। चार साल से मुसलसल सरकार पीराने पीर दादा जान के रोजे अक्दस पर हाजिर था। इस साल अब्बा जान की तबीयत की नासाजगी की वजह से जा नहीं पाए। मलूल था, रंजीदा था, आजूरदा था कि दादा जान के रोजे अक्दस पर 11वीं में इस साल हाजिर नहीं हो सका। यकायक कोडिनार की सरजमीन से मुझे फोन आया। बहुत सारे मुल्क के हर खित्ते से लोगों ने जलसों के लिए तारीखें मारी। आया तो क्या हुआ, जहां मेरा पोता कोडिनार में है वहां पर हाजिर है। यकीनन वो आए नहीं है, बुलाए गए। और जिन्होंने बुलाया है अब उनकी जिम्मेदारी है कि वो नवाज के रवाना। याद रखें, ये नबी का घराना है, ये अली का घराना है, ये फातिमतुज़्ज़हरा अल-बतूल सलामुल्लाही मुर्तज़ा का घराना है। मेरे अली के मुर्तज़ा मौला अली हालत नमाज में है। साईं आया, सदा लगाई, अली कुछ दे दो, हालत नमाज में अंगुश्तरी खैरात में अता फरमा। उनके पोते के दरबार में जो आएगा वो खाली हाथ हरगिज नहीं जाएगा। अरे ये उनके पोते का दरबार है जिनके दादा के दर पर चोर चोरी की नीयत से आया तो वली बनकर लौटा। लोगों, ये तुम्हारी खुशनसीबी है, ये तुम्हारी खुशबख्ती है कि तुम सादात किराम के चाहने वाले हो, तुम औलियाए किराम के मानने वाले हो, तुम अहले बैत अतहार के महब हो, तुम आले रसूल के गुलाम हो, तुम अहले बैत अतहार के वफादार हो। याद रखना, ये अपने अपने मुकद्दर और अपने अपने नसीब की। अली ने जिसे अपना बना लिया वही आले रसूल से मोहब्बत करता, और अली ने जिसे ठुकरा दिया उसके मुकद्दर में यहाँ पर भी जिल्लत है, वहां पर भी जिल्लत है। दोस्तों, ये अजीम खानकाह, ये कोडिनार का दरबार, ये गौसे आजम के शहजादे का दरबार है। यहाँ पर आपको पंजतन के जलवे मिले, इस दरबार में आपको गौसो ख्वाजा के जलवे मिले, इसीलिए आप यहाँ खिंचे खिंचे सोचा भी है कि ये जो खानकाही निजाम है, ये जो तरीकत का निजाम है, ये जो बातिनी निजाम है, इसका आगाज कहां से। आज दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो ये दावा करते हैं कि हमारे शेख बड़े हैं, हमारे हजरत बड़े हैं, हमारे फला बड़े हैं। अरे मैं कहता हूं, याद रखना, अल्लाह ने जिसे बड़ा बना दिया वही बड़े थे, बड़े हैं, सबे कयामत तक वही बड़े रहेंगे। और इन्हीं के कदमों में सलातीन वक्त पड़े थे, पड़े हैं और पड़े। दोस्तों, पिराने पीर सरकार गौसुल आदम दस्तगीर के सब चाहने वाले हैं कि यहाँ जितने गौसो ख्वाजा के गुलाम उनके नाम लेवा। अब जरा मुझे कहने दीजिए कि सरकार पिराने गौसुल आदम दस्तगीर को अपने मुरीदों से किस कदर मोहब्बत है कि नहीं। मुरीदी ला तखफ अल्लाह रब्बी, पिराने पीर ने इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे मुरीद डर मत। क्या फरमाया? ऐ मेरे मुरीद डर मत, अल्लाह मेरा रब है। यानी तुझे डरने की जरूरत नहीं, होगी तो अब्दुल कादिर आएगा, परेशानी होगी तो अब्दुल कादिर आएगा, मौत की सख्ती होगी तो अब्दुल कादिर आएगा। पिराने पीर फरमाते हैं कि कब्र में जाएगा फरिश्ता डराएगा तो अब्दुल कादिर आएगा, मीजान पे जाएगा तो अब्दुल कादिर आएगा, फिर सिराज पे जाएगा तो पिराने पीर फरमाते हैं मैं तशरीफ लेकर आऊंगा और नाना जान से कहूंगा गुलामों को लेकर आए। गौसुल आदम ने मोहब्बत की मुरीदों से। मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ तमाम सलासिल के शयूख के रोजे की खाक मेरे सर की जीनत है, लेकिन मुझे जिम्मेदारी से कहने दीजिए
जितनी मोहब्बत गौसे आजम ने अपने मुरीदों से की है दुनियाए विरायत में किसी पीर ने इतनी मोहब्बत अपने मुरीदों से नहीं फरमाई। और कहां से सीखा है गौसे आजम? पिराने पीर ने अपने नाना जान से सीखा। देखिए मौरी से आला हुजूर पाक अलैहि सलाम है और उनके वारिस हुजूर पिराने पीर गौसे आजम दस्तगीर है। गौस पाक एक मंजिल पर तशरीफ लाए और इरशाद फरमाया बिललाहि हादा वजूद जद्दी ला वजूद अब्दुल कादिर। फरमाया कि अल्लाह की इज्जत की कसम ये अब्दुल कादिर का वजूद नहीं, ये मेरे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह का। यानी जो मोहब्बत नबी ने अपनी उम्मत से फरमाई है इसकी भी मिसाल नहीं। आदम से लेकर ईसा तक किसी नबी ने अपनी उम्मत से इतनी मोहब्बत नहीं की है जितनी मुस्तफा ने हम गुनाहगारों से की। दुनिया में आने से पहले उम्मत को याद फरमाया है कि नहीं? अभी दुनिया बनी नहीं थी, उम्मत को याद फरमाया। दुनिया में तशरीफ लाए सबसे पहले उम्मत को याद फरमाया। मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं कि नबी ने फरमाया था कि ए अली याद रखना, मैं जब दुनिया से चला जाऊं तो किसी की मजाल नहीं कि वो मेरी कब्र में उतर जाए। कहा कोई मेरी बोलो मेरी कब्र में नहीं उतरे, अली तो मेरी कब्र में उतरे। ये तन्हा अली मुस्तफा को एजाज है। मुझे कहने दीजिए जितना साथ अली ने नबी के साथ गुजारा है कायनात में किसी ने नहीं गुजारा। अली कब से नबी के साथ है बताया? नबी फरमाते हैं अना व अली मिन नूर, मैं और अली दोनों एक ही नूर से बनाए गए और आदम को बनाए जाने से 14,000 करोड़ साल पहले मुस्तफा फरमाते हैं अली था, अली का नबी था और कोई नहीं। या नबी थे या अली थे, अली नबी के साथ है, नबी अली के साथ है। अली ने उस वक्त तक आग नहीं खोली जब तक नबी का चेहरा नहीं देखा। अली अपनी विलादत से मुस्तफा के साथ है, नबी के विसाल तक अली नबी के साथ, नबी अली कब्र में मौला ए कायनात कहते हैं। शेर खुदा इरशाद फरमाते हैं कि मैंने देखा कि मेरे नबी के लब्हाए मुबारक हिल रहे हैं, लब हिल रहे हैं। अली ने सोचा कि सबसे ज्यादा मोहब्बत तो सैयदा से थी, कितनी मोहब्बत फरमाई, इतनी मोहब्बत मेरी माए बहने बेटियां सुने गौर से कि सैयदा से मेरे नबी ने ऐसी मोहब्बत फरमाई है कि जब सैयदा आती तो मुस्तफा जिस मसनद पर वही इलाही का नुज़ूल होता, जिस कच्ची पर नुज़ूल होता वो कच्ची छोड़कर उठ जाते और अपनी बेटी का इस्तकबाल करते, आंखों के दरमियान बोसा देते, खुद हट जाते और मालिक ने यह तो जहां को अपनी जगह पर बिठा दे। अब बताओ इतनी मोहब्बत क्या नबी ने किसी से की है? अली ने सोचा कब्र में नबी लेते हैं, हो सकता है कि सैयदा को याद कर रहे, हसन हुसैन अलैहिम सलाम को याद कर रहे हो। लेकिन तवज्जो मौला कायनात रावी है, शेर खुदा फरमाते हैं कि हुजूर कब्र अक्दस में लेते हैं, लब हिल रहे हैं और मुस्तफा किसी और को नहीं अपनी उम्मत को याद फरमा रहे, अपनी उम्मत को याद फरमा रहे। तो क्या पता चला कि नबी को उम्मत की बड़ी फिक्र है कि नहीं? अब नबी ने यह सोचा कि मेरे बात, नबी के बाद जो हुआ वो तो सादात जानता वही बापू जानते हैं। जिलानी बापू से पूछे, यहाँ हजरत मूसा बापू बैठे, तमाम सादात किराम बैठे हैं। अगर मैं किसी का नाम नहीं जानता तो माजरत चाहूंगा, आता जाता रहूंगा, अपना ही घर है जानने लगा। और याद रखे कि ये वो सिलसिला है, मुझे बड़ा शर्फ है कि मेरे जद्दे आला हजरत सैयद शाह अब्दुल लतीफ लाहौबाली अलहमवी रजी अल्लाह तआला अन्हु और सरकार शाह रिस्कुल्ला कादी अलहमवी रजी अल्लाह तआला अन्हु दोनों के दोनों एक ही दादा के पोते। सुभान अल्लाह। हजरत सैयदना सैफुद्दीन यहिया अलहमवी जो हमार मुल्क शाम में तशरीफ फरमा है, वहां से एक शाख चली कोडीनार आई, एक शाख चली कि चोचा गई और एक शाख चली शहर हैदराबाद को। तो मैं किसी नए खित्ते में नहीं आया हूं, मैं अपने घर में आया। और जब घर में आया हूं तो घर ही की बात करूं, डर की बात नहीं करूं। देखो ये तुम्हारा नसीब है कि किसी के हाथों में दरवालों का दामन है तो किसी के हाथों में। अब
घर वाला ही बताएगा बात क्या है। अब सुनो सभी के घर में कौन अली अली फातिमा बोले दरूद पाक पढ़े अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आला आले सय्यिदना नबीना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम नबी उम्मत से बड़ी मोहब्बत और हुजूर को फिक्र कि मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। इसी फिक्र में हुजूर बैठे, इसी फिक्र में हुजूर तशरीफ फरमाए। मौला आलिया मौला अली तशरीफ लाए हुजूर कमरे में हुजरे में नबी पाक अलैहिस सलाम मौला अली दाखिल हुए। मौला के देखो तरीकत का आगाज कहां से हुआ बता रहा हूं, जिम्मेदारी से सादात इकराम मशायख इज़ाम की मौजूदगी में बता रहा हूं। आप तवज्जो इधर रखिए क्योंकि मैं बहुत अहम बात आपकी समातों के हवाले करने वाला हूँ। रखेंगे तवज्जो या तो उधर लो लगाए रखे या इधर लो लगाए। देखिए मौला अली का जिक्र है, हसनैन करीमैन का जिक्र है, सैयदा फातिमतु ज़हरा का जिक्र है, गौसो काजा का जिक्र है। अपनी समातों को आप थोड़ी देर के लिए मेरे हवाले करें, कॉन्सेंट्रेशन से सुने इंशाल्लाह लुत्फ आया। कहे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह दोस्तों इंशाल्लाह। देखे हुजूर पाक अलैहिस सलाम एक फिक्र में है, इस हुजूर को यह फिक्र लाहक है कि मेरे बाद मेरी बोलिए उम्मत का क्या होगा। मौला अली के दिल में ये ख्याल गुजरा कि जाहिर के जो उलूम थे, अब ये जो मौलवी है ये जाहिर पे बड़ा है और ये जो आरिफ है ये बातिन और जाहिर दोनों दोनों का मजमुआ है। याद रखिए उलमा का काम क्या है, उलमा का मौलवियों का काम क्या है, वजू कैसे कराया जाए ये बताए, पानी कितना लिया जाए ये बताएंगे, पानी पाक कैसा होता है ये बताएंगे, वजू का तरीका क्या है मौलवी बताएगा। आपकी तवज्जो है, वजू का तरीका क्या है मौलवी बताएगा, रोजे रखने का तरीका क्या है मौलवी बताएगा, जकात देने का तरीका क्या है मौलवी बताएगा, हज करने का तरीका क्या है मौलवी बताएगा, नमाजें पढ़ने का तरीका क्या है मौलवी बताएगा, लेकिन वली क्या बताएगा, मशायख क्या बताएंगे। मौलवी ये बताता है कि नमाज कैसे पढ़ी जाए, वली ये बताता है कि नमाज को कबूल कैसे करवाया जाए, वली ये बताता है कि रोजा कैसे रखा जाए, वली ये बताता जाता है, वली ये बताता है कि तुमने जो रोजा रखता है उसे कबूल कैसे करवाया जाए। तो तुम तो बड़े मजे में हो, और याद रखो ये जो धोखा दिया जाता है कि उलमा अलग है औलिया अलग है, ये धोखा है, क्या है धोखा। याद रखो जो जितना बड़ा वली होगा उतना बड़ा आलिम होगा, और इल्म तो अली के घर की मीरास है। ये अली के घर का जो बच्चा है ना, ये बच्चा बच्चा पैदाइशी आलिम है। मैं जिम्मेदारी अरे आलिम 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 रट लगाते हैं, ये आलिम नहीं वो आलिम नहीं। मैंने पूछा हाथ पकड़ के, मौलवी मुझे बता आलिम कहते किसको, आलिम इल्म रखने वाले को, क्या इनके पास इल्म नहीं। याद रखो तुम्हारे पास उस किताबों का इल्म है जिनकी स्याही मिट जाएगी, अली के घर वालों के पास किताबे फातिमी का इल्म है जो तुम्हें कयामत तक बाकी रहेगा, सुबह कयामत तक बाकी रहेगा। अब नबी को बड़ी फिक्र है कि मेरे बाद मेरी उम्मत का क्या होगा। मौला है अब जाहिर के उलूम तो सब बता दिए ना हुजूर ने, बातिन यानी शरीयत के उलूम सब हो गए, अब तरीकत समझ रहे हैं आप। और शरीयत तरीकत अलग अलग चीजें नहीं है दोस्तों, याद रखना शरीयत अगर बाल है तो तरीकत उसकी मांग है, और अगर कोई शरीयत को छोड़ दे तो तरीकत पे पूरा नहीं हो सकता। इसलिए कि गंजा अपने बालों को संवारेगा कैसे, तवज्जो है आपकी। अब देखे हुजूर मौला अली आए, शरीयत का इल्म हासिल कर लिया, अब तरीकत का चाहिए, और ऐसा हासिल किया इल्म कि मौला अली शेर खुदा के मुताल्लिक हुजूर ने फरमाया अना मदीनतुन इल्म व अली बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर तो अली उसका बोलो अली उसका दरवाजा। अब जिसे इल्म चाहिए अली से होके जाना पड़ेगा, अली का दामन छोड़ेगा तो यहाँ कुछ मिलेगा न वहां कुछ मिलेगा। मौला अली आए हुजूर की बारगाह कि चलो तरीकत के उलूम हुजूर से पूछे जाए, हुजूर तशरीफ फरमाए। मौला को आता देखा मुस्कुराया, हुजूर आए मौला अली हुजूर के सामने बैठ गए। हुजूर ने कहा कि अली कैसे आना हुआ। मौला ने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह आपने जाहिर की तमाम उलूम हमको अता फरमा दिए, अब अली का जी चाहता है कि कुछ अंदर की बात भी हो जाए, कुछ अंदर की बात भी हो जाए यानी बातिन की बात हो जाए। हुजूर खड़े हुए, हुजूर खड़े हुए, मौला अली को सीने से लगा,
چشمان مبارکہ کے درمیان پوچھا دیا اور ارشاد فرمایا کہ اے علی سن، مجھ سے میرے رب نے کہا تھا کہ جب تک کوئی باطن کا علم، طریقت کا علم مانگے نہ دینا نہ، اور میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ یہ علم میرے ساتھ چلا جائے گا، علی تو نے مجھ سے مانگ لیا، آج میرا جو کچھ ہے مصطفیٰ تجھے عطا فرماتا ہے، جو کچھ ہے تجھے عطا فرماتا ہے۔ اب یہاں سے طریقت کا آغاز ہوا، اور دیکھیے اکثر و بیشتر لوگوں کو بڑا مغالطہ ہو جاتا ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ کسی سید کو سید سے لڑتے ہوئے؟ بولیے، کبھی دیکھا ہے سادات کرام میں اختلافات میں؟ چھوٹی موٹی باتیں تو سب جگہ ہوتی ہیں، ہر جگہ ہوتی ہیں، لیکن کبھی آپ نے اختلافات دیکھے؟ نہیں، اس لیے کہ مشائخ کبھی لڑتے نہیں ہیں، اس کو یاد رکھنا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کو جو عطا فرمایا ہے، اور یہاں جو حضرت بیٹھے ہیں ان کی طرف دیکھیں، سادات کرام کی طرف، جبہ پہن کر بیٹھے ہیں، اور میں بھی اچھے خاصے کپڑوں میں تھا، ٹھنڈے ٹھنڈے کپڑے پہنا تھا، مجھے شوق نہیں ہے پہن کے آنے، اب اتنا موٹا جھبا پہن کر یہاں پر ماشاءاللہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں عاشقان غوث و خواجہ بیٹھے، غلام علی سرکار رسول اللہ بیٹھے، یہ پہن کر میں کیوں آیا؟ اسی لیے آیا کہ اس کے پیچھے بہت بڑی حکمت ہے، اور جو حکمت ہے وہ میں آج سادات کرام کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں۔ جو حکمت ہے نا، یہ جو جھبے ہیں، یہ اسی کو پکڑ کر تم کل پل صراط پار کرنے والے، یہ جو دامن ہے نا، اسی کو تھام کر تم جنت میں جانے والے ہو۔ یاد رکھنا، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام معراج کو گئے، بتایا، اور آتے آتے کیا لے کر آئے؟ پانچ وقت کی، بولیے، نماز لے کر آئے۔ نماز کب لے کر آئے؟ تو اللہ کی جب بارگاہ میں گئے تو اللہ رب تبارک و تعالی نے میرے نبی کو ایک خاص قسم کا لباس عطا کیا۔ صاحب مشکات النبوہ میرے جد اعلیٰ حضرت سیدنا غلام علی قادری القصوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آج سے 250 برس پہلے اپنی کتاب مشکات النبوہ میں اس حدیث مبارکہ کو نقل کرتے ہیں، حضرت سیدنا بندہ نواز غیث الدرار جو نظام الدین محبوب الہی کے خلیفہ، حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی کے خلیفہ و جانشین ہیں، وہ اپنے ملفوظات میں اس حدیث مبارکہ کو نقل کرتے کہ حضور معراج کو گئے، نمازوں کا تحفہ لایا، ظاہر عطا فرما دیا، نماز چھپا کے نہیں پڑھتے نا، دل کی تھوڑی ہوتی ہے، نماز تو مسجد میں آنے پڑے گا، اذان ہوگی، وضو ہوگا، آپ چاہے کچھ لوگ دنیا بولے کہ ریاکاری کر رہا ہے، لیکن مسجد کے علاوہ بولے کوئی چارہ ہے؟ گھر میں تھوڑی پڑھ لیں گے ریاکاری سے بچنے کے لیے، بولیے، نہیں پڑے گا نا، مسجد کو تو آنا ہی ہے۔ اب یہ تو ظاہر ہے، ظاہر میں جو نماز عطا فرمائی، اس کے بعد جب باطن کا معاملہ آیا تو ایسا نہیں کہ اللہ رب تبارک و تعالی نے معراج کی جب حضور کو باطنی تحفوں سے نہیں نوازا۔ اب دیکھیں، حضور فرماتے ہیں کہ حضور کو اللہ رب تبارک و تعالی نے معراج کی رات ایک خاص قسم کا جبا عنایت فرمایا، توجہ ہے آپ، بڑا لطف آئے گا، ایک خاص قسم کا جبا عنایت فرمایا، حضور لائے رکھ لیے، بہت دن گزر گئے، اس کے بعد میرے نبی نے چاہا کہ یہ جو جبا مبارک ہے جو سادات کرام زیب تن فرماتے ہیں، اسے کسی کے حوالے کر دیا جائے تاکہ یہ سلسلہ قیامت تک، بولیے، چلتا رہے۔ تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام حدیث پاک کے الفاظ، سب سے پہلے اپنے یار امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا، اور بلا کر کہا کہ اے ابو بکر، سنو، میں جب معراج کی رات گیا تھا نا، تو اللہ نے مجھے ایک خاص قسم کا جبہ عطا فرمایا، میرا جی چاہتا ہے کہ اے ابو بکر میں تجھ کو یہ دے دوں، میرا جی چاہتا ہے کہ میں یہ تجھ کو دے دوں، لیکن دے تو دوں گا، مجھے بتا تو یہ حاصل کرے گا تو اس سے کیا کام ہے، اس سے تو کیا کام لے گا؟ سرکار صدیق اکبر نے کہا، یا رسول اللہ، میری خوش نصیبی، اگر آپ نے مجھے یہ عطا فرما دیا تو میں اس جبے سے حاصل کرنے کے بعد اس سے صدق و صفا سے کام، بڑے سچے تھے، سچائی سے کام لوں گا۔ میرے نبی کہا، اچھا جاؤ اور کہو کہ عمر کو میں نے بلایا، کہو کہ میں نے، بولیے، عمر کو بلایا ہے۔ حضرت عمر آئے، بھاگے بھاگے حضور نے وہی بات فرمائی، تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، اس جبے کی برکت سے اگر آپ نے عمر بن خطاب کو عطا فرمایا آخا، تو عمر اس سے عدل انصاف سے کام، عدل سے کام لے گا، کیونکہ بڑے عادل تھے، عدل سے کام لے گا، کہا جاؤ اور کہنا کہ عثمان کو میں نے ملایا۔ حضرت عثمان آئے اور حضرت عثمان سے پوچھا، تو کیا کرے گا اس جبے سے اگر میں تجھ کو دے دیتا ہوں؟ تو حضرت عثمان نے کہا، یا رسول اللہ، میں سخا سے کام لوں گا، سخاوت سے کام لوں گا، بڑے سخی تھے، سخاوت سے کام لوں گا۔ حضور نے تینوں کی باتیں سن لی اور اس کے بعد کہا کہ اے عثمان، جا، اور جاتے جاتے کہنا کہ میرے علی کو میں نے یاد کیا، میں نے علی کو یاد کیا۔ مولا علی مشکل کشا شیر خدا ہے، توجہ، حضور نے کہا کہ اے علی، معراج کی رات اللہ نے
مجھے ایک خاص قسم کا جبہ عطا فرمایا ہے جس کی بے شمار برکتیں ہیں. اے علی میں چاہتا ہوں کہ یہ جبہ تجھ کو دے دوں, اگر دے دوں گا تو بتا تو اس سے کیا کرے. اگر یہ جبہ میں تجھ کو دے دوں گا تو تو کیا کرے گا. مولا علی نے کہا کہ یا رسول اللہ اگر یہ جبہ آپ نے علی ابن ابی طالب کو عطا فرما دیا تو یا رسول اللہ رب کعبہ کی قسم علی اس جبے کی برکت سے آپ کی امت کے عیبوں پہ پردے ڈالا. علی اس جبے کی برکت سے آپ کی امت کے ایبوں پہ پردے ڈال دے گا. آج آؤ سادات کرام کے پاس, کسی جبے کی برکتیں لے کر بیٹھے. آپ نے دیکھا کبھی سیدوں کو کسی کا عیب اچھالتے ہو؟ ارے کیوں اچھالے, یہ سیدوں کی فطرت نہیں ہے, سیدوں کا مزاج. ہاں یاد رکھنا ہم کسی سے الجھتے نہیں ہے, اور اگر کوئی الجھتا ہے تو کربلا کی طرح کسی کو پھر چھوڑ دے رہے. سید ڈرنے والا نہیں ہوتا, یاد رکھنا. یہ فتووں سے ڈرانا چھوڑ دیا, سیدوں کو فتووں سے ڈرانا چھوڑ دیا جائے. ارے یاد رکھو یزید کی تلوار کربلا میں سیدوں کو ختم نہیں کر سکی تو چودہویں صدی کے ملا کے خالم سیدوں کو کہاں سے ختم کرے. اس لیے نہیں کریں گے کہ اللہ نے فرمایا ان آتیناک الکوثر, محبوب ہم نے تجھے کوثر عطا فرمایا. کیا عطا فرمایا ہے؟ کوثر عطا فرمایا. دوستو باتیں بہت, وقت بہت کم ہے, سرسری طور پر اجباری طور پر کچھ باتیں آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں, بڑی تیزی کے ساتھ آگے نکلوں گا. آج ایک تو سرکار چار اسم اللہ قادری کا عرس مقدس ہے, اور دوسرا میرے پیر محبوب سبحانی قطب ربانی کی گیارہویں ہے. کیا ہے؟ کیا گیارہویں کرتے ہیں کہ نہیں سب؟ درور تو نہیں گئے نا فتووں سے آج کل؟ آپ بولیے, بولو یار, بات آپ کریں گے تو بات بات سے بات بنے. دیکھیے سرکار غوث پاک اس قدر محبت فرماتے ہیں اپنے مریدوں سے. پیرانِ پیر کا جو مقام, جو مرتبہ, جو رتبہ ہے, حضور غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں, پیرانِ پیر کا ارشاد ہے کہ ایک سورج اس وقت تک نہیں نکلتا جب تک عبد القادر سے اجازت نہیں, سبحان اللہ, اور اس وقت تک نہیں ڈوبتا جب تک عبد القادر سے اجازت. کوئی مہینہ, کوئی ہفتہ, کوئی دن اس وقت تک نہیں گزر سکتا جب تک غوث پاک سے, بولیے, اجازت نہیں لیتا. اور یاد رکھیے غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں کوئی موسم بھی اس وقت تک تبدیل نہیں ہوتا جب تک غوث پاک سے. اب یہ جو مقام و مرتبہ سرکار غوث پاک کو ملا, یہ کیسے اتنا بڑا منصب کہ دن ہو کہ مہینہ ہو کہ ہفتہ ہو کہ سال ہو کہ موسم ہو, اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک غوث پاک سے, بولیے, اجازت نہیں لیتا. ایک مرتبہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی گود میں امام حسن بیٹھے ہیں اور امام حسین بیٹھے, دونوں ساتھ ساتھ بیٹھے ہیں. توجہ ہے آپ, ایک طرف امام حسن ہے, ایک طرف امام حسین ہے. میرے نبی نے امام عالی مقام سید الشہداء صدیق رسول اللہ امام حسین کے سر اقدس پر ہاتھ پھیرا اور پھیر کر محبت بھرے لہجے میں ارشاد فرمایا کہ اے حسین, تیری اولاد میں ائمہ کا سلسلہ ہو, جو پیدا ہوگا وہ امام بن کر پیدا ہوگا, امامت کا سلسلہ اللہ نے تیری نسل میں رکھا ہے. اب بھائی تو تھے, امام حسن بچے ہی تو تھے, دل چھوٹا سا ہو گیا اور صورت تھوڑی سی اتری. حضور نے محسوس کر لیا کہ حسن کے دل کو ناگوار گزرا ہے. کہا کہ اے بیٹے کیا بات ہے, میرے بیٹے کیا بات ہے, تم بڑے آزردہ ہو گئے؟ تو کہنے لگے نانا جان, حسین کی اولاد میں امامت کا سلسلہ اور حسن کی اولاد میں کوئی نہیں, میری اولاد میں کوئی نہیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے امام حسن کے چہرے اقدس کو چوما, سر اقدس پر ہاتھ محبت سے پھیرا اور پھیر کر ارشاد فرمایا اے میرے بیٹے حسن, سن, حسین کی اولاد میں ائمہ اہل بیت کے اطہار کا سلسلہ چلے گا, امامتوں کا سلسلہ چلے گا, امامتوں کے امین بنائے جائیں گے, امامت کے منصب پر حسین کی اولاد کو فائز کیا جائے گا. جب ان سب کی اولاد آ جائے گی, جب امامت کا سلسلہ رکے گا, تو اے میرے بیٹے حسن سن, تجھے اللہ ایک ایسا بیٹا عطا فرمائے گا کہ جس کا نام عبد القادر جیلانی ہوگا اور اس کی حکومت صبح قیامت تک جاری ہو سکے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت,
ارشاد فرمایا افلت شموس الاولین و شمسنا ابدا علی فلک التي لا تقربوا. غوث پاک فرماتے کہ مجھ سے پہلے والوں کے جو سورج تھے جلے روشن ہوئے اور غروب ہو گئے ڈوب گئے، لیکن عبد القادر جیلانی کا سورج صبح قیامت تک جگمگاتا رہے گا اور کبھی اس کو زوال نہیں آئے گا. یہ ہے غوث اعظم کا گھرانا دوستو. میرے غوث، ارے نظر ڈالے تو مردوں کو زندہ فرما، اپنے نانا جان کے جانشین بن کر آئے. اور لوگ کہتے ہیں کہ خانقاہیں کیا کر رہی ہیں؟ خانقاہوں نے ہی کام کیا ہے، یاد رکھو. آج نوجوان بھائیوں کو دیکھتا ہوں، یہ مولانا باپو ہے، فرزند علی باپو ہے، مولانا سید احمد جیلانی باپو ہے، ہمارے فرزند علی باپو یہاں بیٹھے. یہ جو نوجوان کام کر رہے ہیں، یہ جو سلسلہ قادریہ کے چشم و چراغ، جو سرکار پیرانے پیر غوث العالم دستگیر کی اولاد ہے، لوگ یہ تانا دیتے ہیں کہ خانقاہوں نے کیا کیا ہے. میں کہتا ہوں کہ آج دنیا میں اسلام زندہ ہے تو یہ خانقاہوں کی بدولت. مسجد اقصا کا نام سنا ہے؟ بولو کیا ہے مسجد اقصا مسلمانوں کا؟ بولو یار، پہلا قبلہ. کیا ہے مسلمانوں کا پہلا قبلہ؟ آپ کو پتا ہے سب سے پہلے اسلام آنے کے بعد کس نے فتح کیا؟ امیر المومنین حضرت عمر فاروق. اس کے بعد عیسائی اس پر غلبہ اختیار کر گئے. اب دیکھیں، آج 70 برس 80 برس کا عرصہ گزر گیا، مسلمانوں کے قبضہ و اختیار سے مسجد اقصا بھی چلے گئی اور بیت المقدس بھی چلا گیا. گیا کہ نہیں؟ وہ مسجد جس کی طرف میرے نبی رک کر کر نماز پڑھتے تھے. 1,24,000 انبیاء کا جو قبلہ رہا، معمولی بات نہیں ہے، معمولی بات نہیں ہے. میرے نبی بھی وہیں پڑھتے تھے، علی بھی ادھر پڑھتے تھے، صحابہ بھی ادھر پڑھتے تھے. نبی کے دل میں خیال آیا، یہ یہودیوں کا قبلہ ہمارا قبلہ کیا؟ دل میں خیال آیا، حضور نماز پڑھ رہے ہیں، رخ کدھر ہے؟ مسجد اقصا کی طرف ہے. اللہ نے کہا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام. مصطفیٰ، تیرا بار بار آسمان کی طرف دیکھنا ہم دیکھ رہے ہیں. حضور کا دل میں خیال آ رہا ہے کہ قبلہ بدل جائے، قبلہ بدل جائے، کعبہ ہو جائے. میرے بارا نے جو گھر بنایا ہے، ابراہیم نے جو گھر بنایا ہے، اسماعیل نے جو گھر بنایا ہے، جس کا متولی میرا دادا عبد المطلب تھا اور جس کا متولی محسن اسلام سیدنا ابو طالب تھے، اے اللہ اس کعبے کو ہمارا قبلہ بنا دے. دیکھیں اللہ نے کہا چلو محبوب رخ پھیر لو، کعبہ بدل گیا. اب بڑی اہمیت ہے کہ نہیں اس مسجد کی؟ بولیے. آج پچھلے 70-80 برس سے مسلمان لڑ رہے ہیں. آپ کو پتا ہے خانقاہوں نے کیا کیا ہے؟ سرکار پیرانے پیر غوث العظم دستگیر کا جو مدرسہ تھا بغداد شریف میں، مدرسۃ القادریہ، یہاں پر صرف کتابی علم نہیں دیا جاتا تھا، بلکہ جو آتا اسے نہ صرف ولی بنایا جاتا بلکہ مجاہد اسلام بنایا جاتا. آپ نے کبھی حضرت صلاح الدین ایوبی کا نام سنا ہے؟ جنہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا، مسجد اقصا کو فتح کیا، 900 برس تک مسلمانوں کے قبضہ و اختیار میں مسجد اقصا رہی. اس بیت المقدس کو فتح کرنے والے کا نام صلاح الدین ایوبی تھا، اور صلاح الدین ایوبی کوئی اور نہیں، پیرانے پیر غوث العظم دستگیر کے ترکہ مرید اور غلام تھا. قادری تھا. بولو کیا تھا؟ قادری. خانقاہوں نے بہت کام کیا ہے دوستو. آج جو اسلام آپ کو ہر طرف نظر آ رہا ہے، یہ انہی سادات کرام کی محنتوں کا نتیجہ ہے، انہی کی مشقتوں کا نتیجہ ہے. حضور پیرانے پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ نے ہندوستان کے چپے چپے میں اپنی اولاد کو روانہ فرمایا. جس طرف دیکھے غوث پاک کے شہزادہ گان جلوہ گر ہیں، تشریف فرما ہے. حضور پیرانے پیر غوث العظم دستگیر کا دامن تھامنے والوں، تم بڑے خوش نصیب ہو اور بڑے مزے میں رہو. ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یہ عرس میں آنا ہرگز خالی نہیں جائے گا. کیوں آئے بتائیے؟ میں حیدرآباد سے چلا آیا. چلو اس لیے آیا کہ میرے دادا ہیں، میرے جد اعلیٰ اور یہ سرکار رسول اللہ ایک دادا کی اولاد ہے. باپو لوگ بیٹھ گئے، اس لیے بیٹھ گئے کہ دادا جان کا مزار ہے. لیکن یہ جو ملک کے ہر طرف سے چلے آئے، کوئی کچھ کچھ سے آیا ہے،
कोई सौराष्ट्र से आया है, कोई महाराष्ट्र से आया है, कोई कर्नाटक से आया है, तमिलनाडु से आए हैं, हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे से आए कि नहीं बोलिए, हर तरफ क्यों आए, क्यों आए इस आस्थाने पर आए हैं, तो इस जात को आप क्या समझते बोलिए, अल्लाह का वली बोलकर आए हैं कि नहीं भाई, हम रिश्तेदारी की बुनियाद पर आ जाए तो कोई ताज्जुब नहीं, थोड़ी देर रहने दो मलक बैठ जाओ, लेकिन आप जो आए हैं ये इसलिए आए हैं कि अल्लाह के वली है और इनसे जो आपकी मोहब्बत है ये अल्लाह की जात की खातिर है कि नहीं, बोलो अल्लाह की जात की खातिर है। अब तवज्जो तलब बात है, हश्र का मैदान, ये वहाबी कितना डराते हैं, ऐसे होगा वैसे होगा, सवा नेज़े पे सूरज होगा, भेजा पिघल जाएगा, बाप बेटे को नहीं पहचानेगा, बेटा बाप को नहीं पहचानेगा। मैंने कहा ठीक है भाई, तू जैसे हालात में रहेगा उसी का तस्करा करेगा, लेकिन हमें तो पता है कि सरकार पिराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर की रहमत मुरीदों को ढूंढते हुए आ जाए, और जितने चिश्ती हैं गरीब नवाज उनको ना यहाँ छोड़े हैं ना वहाँ छोड़ने वाले, काजे काजगा भी ढूंढते हुए आ जाएंगे। सरकारी सारिस्कुल्ला के जितने दरबार में हाजिर है ना, याद रखना हश्र के मैदान में यहूद की तकरीब में आना तुम्हारा काम आ जाएगा, इसलिए कि सरकारी सारिस्कुल्ला की निगाहें तुम्हें देख रही है, यहाँ भी पहचान रही है वहां भी पहचान है। हश्र का मैदान होगा, हदीस सुना रहा हूं, हदीस मनगढ़ंत किस्से दी, मेरे हजरत तेरे हजरत बड़े हजरत छोटे हजरत, ये मेरी बोलने की आदत नहीं है, मैं उनका तस्करा करता हूँ जिनके तस्करा कुरान में, अहले बैत का करो या औलिया काबिलीन का करो। अब तवज्जो से सुने, हश्र का मैदान बड़ा सख्त रहेगा कि नहीं, यहाँ जैसे आप इंजॉय कर रहे हैं वहाँ थोड़ी इंजॉय करने वाले बोलिए, यहाँ पे स्टॉल्स हैं माशाल्लाह, हजारों दुकानें हैं, माए बहने बेटी है शॉपिंग भी कर रही हैं और माशाल्लाह इंजॉय भी कर रही हैं और इंटरटेनमेंट भी हो रहा है, खा रहे हैं पी रहे हैं, माशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है, एक अच्छा वक्त गुजर रहा है, हश्र में ऐसे ही रहेगा, बोलो बोलो भाई, नहीं बात नहीं बढ़ेगी कि नहीं बोले, ऐसा रहेगा नहीं रहेगा, बड़ा सख्त रहेगा, कोई बाप बेटे को नहीं पहचानेगा, बेटा बाप को, ऐसे हालात में मेरे नबी फरमाते हैं कि अल्लाह रब तबारक व तआला एक तमाशा बरपा फरमाए। अब तवज्जो है आपकी, अल्लाह क्या करेगा पता है आपको, हश्र के मैदान में दो लोगों को बुलाएगा, उलमा की तवज्जो चाहूं सादात करा, दो लोगों को, एक दुनिया के इस कोने में रहता था और एक दुनिया के उस कोने में रहता था, अल्लाह बुलाते रहेगा इधर दोनों दोनों आ जाएंगे और आकर कहेगा अल्लाह के दोनों मिल लो आपस, कि दोनों मिल लेंगे, कहेंगे मौला हम तो क्यों मिला रहा है, हम तो जानते नहीं इसको पहचानते नहीं इसको। अब हदीस शरीफ का मतलब सुने और अभी मैं सुनेंगे तो सवाल मिलेगा, हदीस के अल्फाज ये हैं, वलो अन्न अब्दैन अंतहाब फिल्लाहि अज़्ज़ वजल واحد في المشرق واخر في المغرب لجمع الله بينهما يوم القيامه يقول هذا الذي كنت تحب فيه। अब इसका तर्जुमा सुनो, उलमा मशायख को तो जरूरत नहीं है आपको सुना दूं कि अल्लाह के रसूल अलैहि सल्लतु व सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हश्र के दिन, कौन से दिन, कयामत में अल्लाह दो लोगों को जमा करेगा, एक दुनिया के इस कोने में रहता था और दूसरा दुनिया के उस कोने में रहता था और कहेगा आपस में मिल ले, ये कहेंगे मौला क्यों मिल ले, तो अल्लाह फरमाएगा इसलिए मिल लो कि तुम दोनों एक दूसरे से मेरी जात की खातिर मोहब्बत करते थे। बात समझ में आ रही है, अल्लाह क्या कहता है, इसलिए मिल लो कि तुम दोनों एक दूसरे से मेरी जात की खातिर मोहब्बत करते थे। अब हदीसे शरीफ के अल्फाज जहन में रखे और अहले सुन्नत व जमात का अकीदा अपने सामने रखे, निदा देगा फरिश्ता हश्र में यूं कादरियों को, कहां है कादरी कर ले नजारा हो से आजम। अब देखे हश्र का मैदान बरपा होगा, अल्लाह रब तबारक व तआला हुजूर पिराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर अब्दुल कादर जिलानी को सदा देगा और कहेगा ए अब्दुल कादर चले आओ, ए कादरियो चले आओ, आपस में मिल लो, मौला क्यों मिल ले, इसलिए मिल लो क्योंकि तुम अब्दुल कादर से मेरी जात की खातिर मोहब्बत किया करो। सरकार गरीब नवाज को बुलाया जाएगा, ए मोइनुद्दीन मेरे दीन के मददगार, ए मोइन चले आ, गरीब नवाज आएंगे, ए चिश्तियों तुम सब चले आओ, ये सब चले आएंगे, अल्लाह कहेगा आपस में मिल लो, ये आपस में मिल लेंगे। अब इसका नतीजा क्या होगा, सरकारे शारिस्तुल्ला कादरी को बुलाया जाएगा, इनके सारे गुलामों को बुलाया जाएगा, इनके सारे मुरीदों को बुलाया जाएगा और कहा जाएगा ए रिस्तुल्ला मेरे महबूब इन सब से मुलाकात कर ले, हालांकि दुनिया के किसी खत्ते में रहते थे, जमाने का कोई यहाँ पर तस्करा नहीं है, अल्लाह कहेगा आपस में मिल लो, आप जब सरकारे शारिस्तुल्ला के साथ मिलेंगे अल्लाह
अल्लाह फरमाएगा मेरी जान की खातिर मोहब्बत करते थे, तो सरकार रसूलुल्लाह कहेंगे हाँ मौला तेरी जान की खातिर मोहब्बत करता था। आप सब कहेंगे हाँ मौला सरकार रसूलुल्लाह से हम तेरी जात की खातिर मोहब्बत करते थे। अब नबी फरमाते हैं अल मरउ मा मन अहब्बा इलैहि फिल कियामा के जो जिससे मोहब्बत करेगा कयामत में उसी के साथ रहे। अब कयामत में हश्र में मजे में रहना है कि नहीं, तो सरकार शाह रसूलुल्लाह का नाम थाम के रखना। दुनिया क्या कहे इसका फिक्र ना करें बल्कि अपनी अकीदतों को मजबूत रखें। याद रखें पिराने पीर गौसे आदम दस्तगीर के घराने के जो मुरीद हैं ना उन पर बड़ा फजल करम। मेरे गौस पाक का एक इरशाद है कि मुरीदी ला तखफ अल्लाह रब्बी, बड़ा आसान तर्जुमा कर रहा हूँ उसको। पिराने पीर फरमाते हैं कि ए मेरे मुरीद डर मत अल्लाह मेरा रब। क्या फरमाते हैं ए मेरे मुरीद डर मत अल्लाह मेरा रब है। बात बड़ी सिंपल सी है, अल्लाह तो आपका भी रब है, हजरत का भी रब, मेरा भी रब है, मौलाना का भी रब है, यहाँ जितने आए हैं उन सब का रब है, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वो तो सारे आलमीन का रब है, वो तो मुसलमानों का भी रब है, काफिर ना माने तब भी रब है, ईसाई ना माने तब भी उसका रब है, यहूदी ना माने तब भी उसका रब है, मजूसी ना माने तब भी उसका रब है, जो माने उसका भी रब है और जो ना माने उसका भी रब है। अब गौस पाक कहते हैं कि ऐ मेरे मुरीद डर मत अल्लाह मेरा रब है, बड़ा मशहूर इरशाद है। अब देखें उसकी मिसाल आपको देकर अपनी बात को इख्तितामी मराहिल की तरफ लेकर जाऊं कि घर में आजकल माशाल्लाह अल्लाह ने बहुत नवाजा है। पहले मोहल्ले में एक आध मोटरसाइकिल होती थी, अब घर में चार चार मोटरसाइकिल। पहले एक मोहल्ले में एक गाड़ी होती थी, अब एक एक घर में चार चार मोटर कार रखी हुई है। अब देखिए नौजवान बच्चों को अक्सर ये शौक होता है कि बाबा जान नई गाड़ी खरीद के लाए और जैसे ही पार किया इनकी निगाहें कुंडी पर रहती है जहाँ चाबी लटकाई जाती है उस पर रहती है। घर में अंदर गए फ्रेश होने के लिए और बेटे ने चाबी निकाली गलियों के चक्कर यहां से वहां वहां, एक ऐसा ही लड़का अपने बाप की नई नई मोटरसाइकिल लेकर घर से निकला और जवानी के जोश में गाड़ी भगाई और उसने टक्कर मार दी। एक शख्स जख्मी हो गया, एक शख्स बुरी तरीके से जख्मी हो गया, फोन निकलने आया, वहां पुलिस वाले ठहरे हुए थे, उन्होंने देख लिया। क्या किया बोलिए, देख लिया। अब जैसे ही इसकी निगाह पुलिस पर पड़ी और डर गया, पहले ही डरा था और डर गया, घबरा गया और खौफ के आलम डर के आलम में भागा भागा अपने घर की तरफ आया और घर में आकर मोटरसाइकिल छोड़ दी। माँ से तो कुछ नहीं छुप सकता, औलाद चाहे कुछ भी छुपा ले, माँ से बोलिए कुछ छुपने वाला नहीं। देखो आप उन उस आखा के गुलाम हैं जिसने अपनी माँ से इतनी मोहब्बत फरमाई है। कादरी हो अपनी माओ से मोहब्बत करो क्योंकि ये गौस पाक का तरीका है। गिलान की सर्दी है पानी बर्फ बन जाता है। अम्मा जान ने कहा अब्दुल कादिर पानी पिलाओ, रात का वक्त गौस पाक उठे पानी लेकर आए। पानी पेश करने के लिए जब पहुंचे तो हाथ में कटोरा है, कटोरे में पानी है। अम्मा जान की नींद लग गई, अम्मा जान की नींद लग गई। जब नींद लग गई तो फजर का वक्त हुआ, तो अम्मा जान की नींद से बेदार जब हुए तो कहा अब्दुल कादिर अब तक ठहरे थे, तो गौस पाक ने कहा अम्मा जान मैं चला जाता तो आपको फिर सहमत हो, आपको मुझे फिर याद करना पड़ता। तो अम्मा जान ने कहा पानी लाए थे? हाँ अम्मा जान रात से लेकर ठहरा हूँ। तो पिराने पीर की वालिदा ने गौस पाक के जब हाथ बढ़ाया तो जब कटोरा खींचा तो हुआ ये कि आपने देखा होगा कि जब फ्रीजर में गोश्त रखते हैं तो जब बहुत ज्यादा ठंड हो जाती है तो गोश्त या कोई चीज जो रखी जाती है वो बर्फ उसे पकड़ लेती है, बर्फ उसे पकड़ ले बंजमित हो जाता है, फ्रोजन जिसे कहते हैं। गौस पाक के हाथ में कटोरा सर्द हो गया, बर्फ बन गया, हथेली को चिपक गया। अम्मा जान ने जैसे ही खींचा तो हाथ के जैसे ही खींचा तो कटोरे के साथ हथेली का गोश्त भी निकल आया। गौस पाक ने तकलीफ से आह कहा। अम्मा जान ने कहा बेटा तकलीफ हुई? तो कहा अम्मा जान कटोरा हाथ को चिपक गया था, मेरी अम्मा जान थोड़ा सा गोश्त निकल गया, कोई मुजायका नहीं। पिराने पीर गौस आलम दस्तगीर की वालिदा, अरे देखे जो पैदाइशी बनी है माँ के पेट में रहकर जिन्होंने करामतें दिखाई है, जिनके आने से पहले हजारों औलिया ने उनके आने की बशारतें दी है कि अब्दुल कादिर आने वाले हैं, अब्दुल कादिर आने वाले हैं। वो अब्दुल कादिर जिलानी की वालिदा ने इरशाद फरमाया कि ए अल्लाह मैं मेरे बेटे से राजी हूं, तू भी राजी हो। सरकार गौस पाक ने अपनी अम्मा जान से ऐसी मोहब्बत फरमाई है, तो ए जो कादरी है जो गौस आदम के मुरीद और गुलाम है उन्हें भी चाहिए कि अपनी माओ से बड़ी मोहब्बत फरमाए। अब देखे बच्चा डरता हुआ आया, माँ ने देखा पहचान नहीं,
कि कुछ ना कुछ गड़बड़ करके आया है। सहमा सहमा आया, चाबी लगा दी, कांपने लगा, रोने लगा। अम्मा ने कहा बेटा क्या बात है, क्यों रो रहा है, क्यों घबरा गया है? तो अम्मा ने कहा, अम्मा से बेटे ने कहा, अम्मा गलती हो गई, अम्मा मुझसे गलती हो गई, बेटा क्या हो गया? अम्मा मुझसे खता हो गई, बेटा क्या हो गया? मैंने किसी को टक्कर मार दी, मुझसे जुर्म हो गया, मुझसे खता हो गई, मुझसे गुनाह हो गया, मुझे डर हो रहा है, कोतवाल ने देख लिया, पुलिस वालों ने देख लिया, अब मुझे आकर पकड़ेंगे। इतने में बाप उधर से निकल कर आया और बाप ने भी सुन लिया, बेटा बड़ा घबराया हुआ है, बेटा बड़ा डरा हुआ है, बेटा बड़ा परेशान है, बेटा कौन से लड़का बड़ा अंदाव है। बाप ने कहा बेटे डरने की जरूरत नहीं, बेटे डरने की जरूरत नहीं। माँ से माँ ने कहा हैरत से, आप क्या क्या कह रहे हैं कि डरने की क्या जरूरत नहीं है? पता हुई है, गुनाह हुआ है, जुर्म हुआ है, पकड़ा जाएगा। बाप ने दिलासा दिया और दिलासा देकर कहा कि ए मेरे बेटे तुझे डरने की जरूरत नहीं है, तुझे कोई नहीं पकड़ेगा। जो कोतवाल शहर है वो तेरे बाप का दोस्त है, जो कोतवाल शहर है वो तेरे बाप का दोस्त है। सरकार गौस पाक ने क्या फरमाया, मुरीदी ला तखफ अल्लाह रब्बी, ऐ मेरे मुरीद तुझे डरने की जरूरत नहीं है, अल्लाह मेरा रब है। हम हश्र के मैदान में परेशान होंगे हमारे गुनाहों की वजह से, कि मौला गुनाह हो गए हैं, खता हो गए हैं, गर्जिशें हो गई है, लापरवाही हो गई। जब डरते रहेंगे तो गौस पाक फरमाएंगे, ऐ मेरे मुरीद डरने की जरूरत नहीं, अल्लाह मेरा रब है, वो मेरा रब है, मैं कहूंगा वो तुझे छोड़ देगा। यही सिलसिले कादरिया है दोस्तों, यही इसकी अजमत है दोस्तों, यही पीराने पीर गौसुल आदम दस्तगीर का मकाम है दोस्तों। याद रखना, पीराने पीर से दामन से जो वापसता है ना, वो बड़े मजे में। गौस पाक ने ऐसे ही मुरीद नहीं किया, पता है आपको भाई उनकी करामतें क्या बयान कर, उनकी सब मुख्तसर तारीफ ये कि सरकार गौस पाक की जो फजीलतें हैं, हजरत वाली आसी ने कहा कि सरकार गौस की फजीलत क्या पूछते हो आसी, हर फजीलत के वो जाने हैं नबूवत के सिवा। यानी गौस पाक को जो है ना सब कुछ मिला, एक नबूवत का जितने मदारिज हैं सब मिले हैं। और याद रखिए कि सरकार गौस पाक का जो मकाम व मर्तबा है कि हश्र के मैदान में आपको पता है क्या होगा, इधर अंबिया की सफे होगी, इधर औलिया की सफे होगी, लेकिन गौस पाक अंबिया की सफ में ठहरे रहे। योम साहब दुनिया बनने से पहले अल्लाह ने सबको बुलाया, आपको मुझको सुबह कयामत तक जितने आने वालों हैं सबको बुलाया, और बुलाकर कहा अलस्तु भी रब्बी को, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? सबने कहा खालू बला कुरान, हाँ अल्लाह तो हमारा रब है। तो इस अरसे में क्या हुआ पता है आपको, सरकार गौस पाक की रूह निकलती बार बार औलिया के सफे से निकलकर अंबिया के सफे चले जाते, औलिया के सफे से निकलकर अंबिया। फरिश्तों ने कहा ये क्या हो रहा है, अब्दुल कादिर जिलानी की रूह बार बार निकलकर इधर से उधर क्यों जा रही है? जब बार बार रोका गया तो अल्लाह रब तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ऐ फरिश्तों खबरदार, मेरे महबूब अब्दुल कादिर जिलानी को बार बार जहमत न देना। क्या हुआ, अगरचे कि ये औलिया में है, मैं इससे काम बोलूंगा जो अंबिया ने किया। मेरे गौस मुहियुद्दीन है, क्या है, दीन को नई जिंदगी अता फरमाने वाली जात का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है। पीराने पीर गौसे आलम दस्तगीर ने मुरीद नहीं किया, बहुत अरसा गुजर गया। अल्लाह ने कहा कि ऐ अब्दुल कादिर मुरीद कर, मुरीद क्यों नहीं करता? तो गौस पाक ने कहा बिल्कुल आखिरी बात कह रहा हूं, गौस पाक ने कहा कि मौला नहीं करता। अल्लाह ने कहा अब्दुल कादिर करो या गौस आलम मुरीद करो, कहा मौला नहीं करता। हुक्म आया कि अब्दुल कादिर मुरीद करो, ये हमारा हुक्म है। गौस पाक ने कहा एक शर्त पर करूंगा परवरदिगार, तुम उससे वादा कर, साउंड वाले का थोड़ी आवाज बढ़ा, तुम उससे वादा कर मेरे अल्लाह। क्या कहा गौस पाक ने, तवज्जो याद की, ए अल्लाह मुझसे वादा कर कि मेरा मुरीद चाहे दुनिया में कुछ करे, जब मरेगा तो तौबा कर मेरे। गौस पाक ने क्या कहा, मेरा मुरीद जब मरेगा तो तौबा कर मरेगा। तो वादा किससे हो रहा है बोलिए, अल्लाह से, अहकमुल हाकमीन से, परवरदिगार से। और उसने क्या कहा, आप दुआ पढ़ते हैं ना नमाज के वक्त, इन अल्लाह ला युखलिफुल मीआद, पढ़ते हैं कि नहीं, बेशक अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। वादा कौन ले रहा है, अल्लाह किससे, अब्दुल कादिर जिलानी से, गौस पाक से। गौस पाक उठकर ठहरे और कहा कि ए अल्लाह मुझसे वादा कर कि मेरा मुरीद मरेगा तो तौबा कर मरेगा। तो अल्लाह ने कहा कि ए अब्दुल कादिर मैं तुझसे वादा करता हूँ कि दुनिया में चाहे तेरा मेरा तेरा मुरीद कुछ भी करे, लेकिन जब मरेगा तो तौबा कर मरेगा। बात हो गई ना, गौस पाक ने बात कर दी, वादा हो गया।
फिर गौस पाक फिर से आकर मेरे गए बारगाह इलाही और कहने लगे अल्लाह मुझसे वादा करके मेरा मुरीद मरेगा तो तौबा करके मरेगा। अल्लाह ने कहा अब्दुल कादिर तुझसे वादा है कि तेरा मुरीद मरेगा तो तौबा करके मरेगा। फिर उठकर ठहर गए गौस पाक फिर कहा कि मौला मुझसे वादा करके मेरा मुरीद मरेगा तो तौबा करके मरेगा। अल्लाह ने कहा अब्दुल कादिर तुझसे वादा है तौबा करके मरेगा। तीन मरतबा यही हो गया, छह मरतबा यही हो गया, दस मरतबा यही हो गया। गौस पाक कह रहे हैं वादा कर, अल्लाह कह रहा है वादा कर रहा हूं, दस बार नहीं, बीस बार नहीं, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर मरतबा, सत्तर मरतबा गौस पाक ने अल्लाह से वादा लिया कि ए अल्लाह मेरा मुरीद मरेगा तो तौबा करकर मरेगा। अल्लाह ने फरमाया अब्दुल कादिर तुझसे वादा है कि तेरा मुरीद मरेगा तो तौबा करकर मरेगा। गौस पाक ने फरमाया वलकद कस्तु मिनल्लाह सबीन मौसिकन अल्लाह यबूता मुरीदी हत्ता इल्ला बितौबति वल ईमान। कि ए मेरे मुरीदों खुशखबरी है तुम्हारे लिए कि तुम्हारे पीर ने अपने रब से सत्तर मरतबा वादा लिया कि उसका मुरीद मरेगा तो तौबा कर कर मरेगा और जो तौबा कर कर मरेगा सीधा जन्नत में जाएगा। अरे ये खुशनसीबी है सिलसिले आलिया कादरिया के गुलामों और मुरीदों के लिए। मैं अपनी बात को अधूरा छोड़ा था कि गौस पाक का ये मकाम कैसे और सत्तर मरतबा क्यों बताया आपको। मेरे जद्दे करीम इस वाकये की शराह फरमाते हुए लिखते हैं कि अल्लाह ने अपने बंदों से सत्तर माहों की मोहब्बत का वादा किया है कि नहीं। कहा कि मैं सत्तर माहों की मोहब्बत रखता हूँ तो गौस पाक ने कहा कि मौला तू सत्तर माहों की मोहब्बत रखता है, अब्दुल कादिर जिलानी भी अपने मुरीदों से ऐसी ही मोहब्बत रखता है तो सत्तर मरतबा मुझसे वादा कर। अल्लाह ने कहा जा सत्तर मरतबा तुझसे वादा ले लिया कि तेरा मुरीद मरेगा तो तौबा कर कर मरेगा और खातिमा बोलो ईमान पर होगा। अरे दुनिया में कोई इस बात की गारंटी नहीं दे सकता कि खातिमा ईमान पर। बड़े बड़े लटक गए इमाम राजी, इतने बड़े इमाम हदीस के आखिरी वक्त आ गया कौन शैतान बोलो, और उसने तो मोहलत दी है सुबह खयामत तक भटकाता रहेगा। अब आखिरी टूर्नामेंट है छोड़ने वाला, जिंदगी भर सताया, पैदा होते थे मरते तब तक सताया और जब मरते रहेंगे आ जाएगा। और आकर हुजूर फरमाते हैं कि हाथ में ठंडा पानी का कठोरा लेकर कहेगा कि कह दे अल्लाह एक नहीं ये तुझे दे दूँ। हदीस के अल्फाज उलमा बैठे पूछिए है कि नहीं, ये तुझे दे दूंगा, ये तुझे दे दूंगा। तो अगर ईमान कमजोर रहेगा तो कहेगा चलो भाई पानी तो मिल रहा है, क्यों इसलिए कि हुजूर फरमाते हैं हदीस पाक के अल्फाज हैं कि मरने वाले को इतनी प्यास लगी कि अगर सात समंदर भरा पानी भी उसे दे दिया जाए फिर भी तशनगी उसकी प्यास नहीं भुलेगी। और जिसका ईमान बिल्कुल रहेगा उस वक्त कहेगा रोज बिल्ला अल्लाह एक नहीं मुझे पानी दे दे, पानी भी जाएगा ईमान भी। जिंदगी भर रोजे रखे, मदरसों में पढ़ाए, मुफ्ती बने, मौलाना बने, हाजी बने, नवाजी बने, आखिरी वक्त में एक ऐसा दाव चला शैतान ने कि सारे अमल चले गए। मुसलमान जाएंगे तो नमाज का सवाल होगा, मुसलमान जाएंगे तो रोजे का सवाल होगा। जब मुसलमान मरे ही नहीं तो फिर ना रोजे का सवाल होगा, ना नमाज का, ना हज का, ना ज़कात का। ऐसे वक्त में शैतान छोड़ने वाला बोले हरगिज़ नहीं है। हजरत फखरुद्दीन राजी के पास आया, इमाम राजी के पास आया और आके कहने लगा ए राजी तो बहुत बड़ा आलिम है, उनके वक्त में सबसे बड़े आलिम थे, उनसे बड़ा कोई आलिम नहीं था। तो कहने लगे हाँ अल्लाह ने मुझे बड़ा इल्म अता किया। अच्छा एक आखिरी बात, दिस इज अवर लास्ट कॉन्वर्सेशन, इसके बाद हम बात नहीं करेंगे, तेरा तो टाइम हो गया है, अब तो तू सफर पे निकल रहा है। तो इमाम राजी ने कहा चलो अच्छा, उनको तो आदत थी इल्म की जब बात होती तो उलमा बड़े खुश होते हैं। उन्होंने कहा चलो ये भी तो मौलिकुल मलाइका था, फरिश्तों को इसने पढ़ाया था, तौहीद का दर्स देता था। तो कहने लगे अच्छा क्या चाहता है, एक एक दलील देगा कि अल्लाह एक है, एक दलील देगा कि अल्लाह एक है। तो इन्होंने कहा इतने बड़े आलिम थे फलसफे के, कहा ये ले दलील, शैतान तो मौलिकुल मलाइका था, उस्ताद था, उसने उस दलील को रद्द कर दिया। दूसरी पेश, तीसरी पेश की, 99 दलाइल, 99 दलाइल दे दिए। अब इनके पास कोई दलील नहीं कि अल्लाह को एक साबित कर सके, अब ईमान पर कशे में पड़ गया। अगर अल्लाह को एक साबित नहीं कर सकेंगे तो मुसलमान नहीं बनेंगे, खातिमा कुफ्र पर होगा। जब इल्म ने साथ छोड़ा तो पीर की याद आई, सदा लगाई अल मदद या सैयदी या मुर्शदी, उनके पीर मुर्शिद बहुत दूर दूसरे इलाके में वजू फरमा रहे थे। हजरत नजमुद्दीन कुबरा जिनका नाम आता है, पानी उठाया कठोरा ऐसे जैसे गरीब नवाज ने अपनी नालायक फेंकी थी,
इसी तरीके से उन्होंने अपना कटोरा फेंका और वो कटोरा हवाओं में उड़ता हुआ प्याला आया, शैतान के सर पर पड़ा, वो भागा, पानी नजमुद्दीन कुबरा ने जो फेंका इमाम राजी पर गिरा और इमाम राजी को इमाम नजमुद्दीन कुबरा ने पुकार कर कहा कि ए राजी ये क्या लगा रखा है कि दलील देगा दलील देगा, ये क्यों नहीं कहता कि मैं अल्लाह को बगैर किसी दलील के एक बार। दोस्तों मौत के बाद देखा आपने बड़े बड़े लटक जाते हैं, ये गौसे आजम की कैरात है, पिराने पीर का करम है और ये जो मजलिस बाज है यकीन मानिए सरकार गौस पाक की इनायतें सरकार पिराने पीर के करम नवाजियां आप पर होगी। हुजूर पिराने पीर गौस आदम दस्तगीर जैसे मुरीद ना करते ना, आखिरी बात कह रहा हूँ, पिराने पीर किसी को मुरीद नहीं करते, अल्लाह ने हुक्म दिया 70 मरतबा वादा लिया मुरीद किया, मेरे नबी तशरीफ लाए गौस पाक के पास और कहा कि ए अब्दुल कादिर तुम वास क्यों नहीं करते, क्या फरमाया तुम वास क्यों नहीं करते। गौस पाक ने कहा कि नाना जान आप तो जानते हैं कि मैं अजम से आया हूँ नॉन अरब इलाके से, ये तो अरब के लोग हैं फसहा हैं, इनकी जुबान के सामने मैं कैसे तकरीर करूँ मैं कैसे किताब करूँ। अब तवज्जो बिल्कुल आखिरी बात सादात कराम बुजुर्गों की दुआओं के साथ कह रहा हूँ, हुजूर आए गौस पाक फरमाते हैं बैतुल असरार शरीफ की रिवायत है, पिराने पीर ने क्या कहा ए अब्दुल कादिर इधर आओ, बाबू की तवज्जो बिल्कुल आखिरी बात कह रहा हूँ, गौस पाक से हुजूर ने फरमाया कि ए अब्दुल कादिर जरा अपना मुंह खोलो, क्या कहा बोलिए मुंह खोलो, गौस पाक ने मुंह खोला, मेरे नबी ने अपना लुआब दहन थूके मुबारक गौस पाक के मुंह में डाला, एक मरतबा दो मरतबा तीन मरतबा चार मरतबा पांच छह सात, फिर मौला अली पीछे ठहरे ऐसे हाथ पकड़ा आगे बढ़ाया और कहा अली तुम भी, तो हुजूर से मौला ने कहा कि या रसूलल्लाह आप देने के बाद मैं कहा तुम भी, तवज्जो है आपकी तमाम सादात हसनी और हुसैनी से तवज्जो चाहूंगा, मौला अली से कहा तुम भी, तो मौला अली आगे बढ़े कहा मेरे बेटे अब्दुल कादिर मुंह खोलो, गौस पाक ने मुंह खोला, एक मरतबा दो मरतबा तीन चार पांच छह मरतबा डालते रहते हैं, हुजूर ने कहा अली तुझे तो मेरी सुन्नतों का बड़ा ख्याल है आज, तो कहा या रसूलल्लाह बराबरी नहीं कर सकते, आपने सात मरतबा दिया मैंने छह मरतबा दिया, अब देखे एक खतरा अगर मेरे नबी के लुआबे दहन का मिल जाता तो गौस पाक के लिए काफी होता था, इसीलिए कि ये वही लुआबे दहन है नबी का थूके मुबारक कि जब सिद्दीक अकबर को सांप ने डसा तो मुस्तफा ने खतरा लगाया तो जहर का असर चला गया, जहर का असर चला गया, खैबर के मौके पर अली मुर्तजा को बुलाया, अली मुर्तजा की आंखों में आंसू में चश्म है कंजक्टिवाइटिस से, नबी ने थूके मुबारक लगाया, अली ने कहा सातों आसमान तक नजर आ रहा है, वो ही थूके मुबारक सात मरतबा दिया, फिर अली से कहा तुम भी दे दो, हमने पूछा कि या रसूल अल्लाह आपने दे दिया काफी था काफी था बस हो जाता, नबी ने फरमाया ए लोगों सुनो मैंने मेरे बेटे अब्दुल कादिर जिलानी को अपना जो कुछ था सब कुछ दे दिया और ए अली मैंने तुझे अपना जो कुछ दिया था मैं चाहता हूं कि तू भी सब कुछ अब्दुल कादिर के हवाले, ये है मेरे गौस की जात, ये है मेरे गौस का मकाम, अल्लाह आपके जज्बे ईमानी को सलामत रखे, पिराने पीर से आपकी वापस्तगी को सलामत रखे, गौसुल आदम से आपके दामन अक्दस की जो वापस्तगी है पिराने पीर के दामन अक्दस से इसे सुबह कयामत तक बाकी रखे परवरदिगार, मैं दुआ करता हूँ कि आप जितने सादात के राम तशरीफ फरमा है सरकार सारिश्कुल्ला कादरी की जितनी औलाद है ए परवरदिगार तेरे महबूब अब्दुल कादिर जीलानी के सदके व तसद्दुक इनकी उम्र दराज फरमा, इन्हें सेहत व आफियत अता फरमा, इस खान वादे के जितने बुजुर्ग हैं उन्हें सेहत व आफियत के साथ तादेर सलामती वाली जिंदगी अता फरमा, वाला इनके साये आतिफत को हमारे सरों पे दराज फरमा, वाला इस खानदान के जितने नौजवान हैं जितने बच्चे हैं जितने बच्चे पढ़ रहे हैं इल्म हासिल कर रहे हैं मौला के सदके इन्हें जय्यद आलिम बना, ए परवरदिगार इस खानदान में मोहब्बतों को बाकी रख परवरदिगार, ए मौला इनमें इत्तेहाद और इत्तेफाक अता फरमा, ए बारी ताला इनसे वो काम ले कि चार दहाने आलम में सरकार सा रिस्कुल्ला कादरी का फैजान ये आम कर सके, ए बारी ताला तेरे महबूब सरकार रिस्कुल्ला कादरी के वसीले से हम तेरी बारगाह में दुआ करते हैं कि मौला जितने हाजरीन हैं इस मुकद्दस उर्स की घड़ियों में आए हैं इन सब की हाजरी को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमा, मौला पंजत पाक के सदके तूफ़ेल में हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे जाहिर पोशीदा कबीरा सगीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारे दानिस्ता नादानिस्ता गुनाहों को माफ़ फरमा, मौला हमने जो बेनमाजी है उन्हें नमाज पंजगाना बाद जमात अदा करने की तौफीक अता फरमा, मौला जो नमाज पढ़ते हैं उनके सजदों में शौक़ व शौक़ अता फरमा, मौला यहाँ पे जितने हाजरीन हैं जो कारोबार
करते हैं मौला, उनके तिजारत में खूब बरकतें अता फरमा मौला। जो बेरोजगार है उन्हें रोजगार अता फरमा मौला, जो बेअमल है उन्हें अमल की तौफीक अता फरमा। पाक परवरदिगार यहाँ जितने हाजरीन हैं इनमें जो बे औलाद है उन्हें औलाद अता फरमा, जिनकी औलाद है उनकी औलाद को नेकोकार व मुत्तकी व परहेजगार बना मौला। जितनी बच्चियां यहाँ पर बैठी हैं जो रिश्ते के काबिल हैं मौला, सैयदे कायनात की चादर का सदका अता फरमा, बीबी ज़ैनब की चादर तत्हीर का सदका अता फरमा, सकीना के सदके इनके रेख रिश्ते फरमा दे, इनकी शादियों के इंतजाम करवा दे, इनकी जिंदगियों में खुशियां अता फरमा, खुशगवार अज़दवाजी जिंदगियां अता फरमा। ऐ बारी ताला तेरे हबीब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत पर करम फरमा। सरकार पीरान पीर गौसे आज़म दस्तगीर के मुरीदों सैयदना शाह रिस्कुल्लाह कादरी के दामन अक़दस से जितने वाबस्तगान हैं, इस शहर में रहने वाले जितने हैं, इन सिलसिले के जितने मुरीदीन हैं, वाबस्तगान हैं, मुतवस्सलीन हैं, जिन्होंने उर्से मुबारका में खिदमात अंजाम दी हैं, दिन रात जाग कर मौला इन्होंने तेरे महबूब के जश्न मनाया है मौला, इनकी जिंदगियों में जश्न अता फरमा, इनकी जिंदगियों में खुशियाँ अता फरमा मौला। मुसलमानों की जान माल इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा मौला, हमारी माओ बहनों बेटियों की इज्जत व इस्मत व इफ्फत व आबरू की हिफाजत फरमा। ऐ बारी ताला हम सबको एक बना, हम सबको नेक बना। हुजूर पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। सरकार ख्वाजा ख्वाजगा वाली बेकसा हामी सुजा सरकार मोइनुद्दीन हसन सजरी चिश्ती गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मिशन को हमें चार दहाने आलम में आम करने की तौफीक अता फरमा, उनकी तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ बारी ताला हम सबको एक बना और हम सबको नेक बना। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना नबीना शफीअना हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही अजमईन व मा अलैना इल्लल बलाग़ुल मुबीन। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह या गौसे पाक। वालेकुम अस्सलाम।